हेलो, वेलकम बैक वंस अगेन इन फंडामेंटल्स ऑफ आईसीटी सब्जेक्ट। सो वी आर इन द फर्स्ट चैप्टर ऑफ आईसीटी सब्जेक्ट एंड इन द लास्ट लेक्चर वी हैव कंप्लीटेड एंड वी आर ऑन द टॉपिक ऑफ वी हैव कंप्लीटेड व्हाट आर द पार्ट्स व्हिच आर रिलेटेड विद कंप्यूटर सिस्टम। सो वी हैव सीन इन द लास्ट लेक्चर व्हाट इज माइक्रो प्रोसेसर। वी हैव अंडरस्टैंड व्हाट डू मीन बाय माइक्रो प्रोसेसर। Then we have understood the concept of memory related with computer system. There are two types of memory, random access memory and read-only memory. Random access memory is used for temporary storage of data, whereas ROM is used for permanent storage of data, which is actually used by the manufacturer only while manufacturing the computer system. Then we have completed how is computer memory measured. Everywhere, whenever we are seeing the data which is stored in computer system, we are seeing the capital letter B in the end. For example, MB, GB. So everywhere in the end, we are seeing the capital letter B. So that capital letter B in the memory is related with the term known as bytes. So we have understood what is byte, and we have seen in one byte, how many number of bits are there. So in one byte, how many number of bits are there? Can anybody tell me, reply me in a chat box so I can understand that you have something to be known properly. Very good. Yes. So in one byte, 8 number of bits are there. And this one bit is representing what? Can anybody tell me? This one bit single digit is representing what? क्या हो सकता है वो वन बीट क्या हो सकता है, क्या क्या हो सकता है वो दिस वन बीट? यस, वेरी गुड प्रियांश, इट इज जीरो और वन। यस, थैंक यू। सो दिस वन बीट आइदर इट कैन रिप्रेजेंट जीरो और वन, एंड द कॉम्बिनेशन ऑफ दिस एट जीरोस एंड जीरोस एंड वन इज नोन एज वन बाइट। So this is actually one byte. All the computer related thing, memory purpose, these all are deal with ones and zeros only. So this single digit which represent either zero or one is known as single bit, one bit, and the combination of 8 bit is known as one byte. So we have seen in 1 kilobyte how many number of bytes are there. It is 1000 bytes. Similarly, 1 megabyte is equals to 1 million bytes. 1 gigabyte is equals to 1 billion bytes. Then we have completed the topic of motherboard, which is the internal part of the CPU system. This motherboard, where all the internal parts of computer system are connected with each other with the help of electric path, with the help of electric path between the each part of internal part of the computer system, such as memory, microprocessor, BIOS, power supply, ports. All these things are mounted on this single board, which is known as motherboard. Then we have completed the main thing which is mounted on motherboard. It is BIOS, BIOS, capital BIOS, which is stand for basic input output system. So this is responsible for actually booting our computer system. Whenever we start the PC, whenever we start turn on the PC, the BIOS is responsible for taking the PC to the operating system, the available operating system. So whatever the changes we want to do in computer system, first of all, we have to go and make a changes in BIOS system. So basic input output system, where we are changing the computer settings. For example, if you want to install some new operating system, so that's why we have to go to BIOS and we have to make unnecessary changes in this section only. So till here we have completed in our last lecture. Now we are going to move further. Now in today's lecture, we are going to see what are the different types of storage devices that are actually related with computer system, how we are able to use different things for storing a memory purpose in a computer system, how we are able to save data in a computer system, or how we are able to retrieve back the data from computer system. So in this lecture, we are going to see what are the different types of storage devices related with computer system.
So as you can see in this slide, in this presentation, the first thing which is related with the computer system for storage purpose, it is CDRW. CDRW stands for compact disk rewritable. Actually, these things are not used nowadays. We are using a pen drive, portable pen drive for memory storage purpose and taking memory purpose. Actually, these were used when there is no advancement till now. So this is the older version where we are able to make storage with the help of this CDRW. So this compact disk CD stands for CDRW, compact disk rewritable. What is written over here is a type of disk which enable you to write onto it several times. समझ में आ रही बात मैं आपको क्या बोल रहा हूँ? तो CDRW का जो फुल फॉर्म है वो क्या है? कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइटेबल. एक्चुअली ये अभी आज के टाइम पे हम लोग इतना यूज़ नहीं करते हैं सब चीज़ को. हमारे पास आज के टाइम पे एडवांस पोर्टेबल पेन ड्राइव्स है जो ज़्यादा डेटा भी कवर करता है और ईजिली हम लोग एक जगह से दूसरी जगह पर जिसको कैरी करते हैं. प्रीवियसली जब पेन ड्राइव वगैरह नहीं था तो उस टाइम पर ये सब चीज़ CDRW वगैरह यूज़ होती थी. तो ये क्या है, इसके लिए क्या यूज़ होता है? इज़ अ टाइप ऑफ डिस्क. ये टाइप ऑफ डिस्क है, ये जो डिस्क है जो राउंड में, इसको डिस्क बोलते हैं. विच एनेबल यू टू राइट ऑन टू इट सिवरल टाइम, मतलब वो हम लोग के लिए क्या फंक्शनलिटी देता है जो हम लोग इसके ऊपर बहुत बार चेंजेस कर सकते हैं. राइटेबल का मतलब क्या होता है? राइटेबल का मतलब ये नहीं होता कि हम लोग को कोई चीज़ पेन से उसके ऊपर लिखना है या पेंसिल से उसके ऊपर लिखना है. यहाँ पे कंप्यूटर टर्म में राइटेबल का मतलब ये होता है कि नंबर ऑफ टाइम्स वी आर एबल टू चेंज द डेटा इन दिस पर्टिकुलर डिस्क. तो जितनी बार हम लोग उसमें नंबर ऑफ टाइम्स हम लोग इसके अंदर क्या कर सकते हैं, नंबर ऑफ टाइम्स हम लोग यहाँ पे इसमें डेटा को चेंजेस में लेके आ सकते हैं. अगर पुराना डेटा आपको नहीं चाहिए उसको डिलीट करो, दूसरा डेटा इसके ऊपर स्टोर कर दो. तो रीराइटेबल का मतलब होता है दोबारा आप उसके अंदर क्या कर सकते हो, डेटा को स्टोर करवा सकते हो. ओके, तो ऑन टू इट सेवरल टाइम. द स्टोरेज कैपेसिटी कैन वेरी बट इट टिपिकली होल्ड्स हाउ मेनी नंबर ऑफ डेटा, 700 बाइट ऑफ डेटा ओनली. तो टिपिकली ये पर्टिकुलर CDRW की जो साइज़ है वो कितने तक का स्टोर करने की साइज़ है, 700 MB ऑफ डेटा ओनली. 700 MB का डेटा तक यहाँ तक इसमें क्या हो सकता है, CDRW में क्या हो सकता है, स्टोर हो सकता है. ठीक है, तो ये CDRW स्टैंड फॉर रीराइटेबल, जिसमें मतलब ये होता है कि हम बार बार इसके अंदर क्या कर सकते हैं, डेटा को बदल कर सकते हैं, चेंजेस में लेके आ सकते हैं. दूसरा यहाँ पे दिया हुआ है जो दूसरी टाइप की स्टोरेज डिवाइस यहाँ पे आपके सामने जो रिप्रेजेंट हो रही है वो है कॉम्पैक्ट डिस्क रीड ओनली मेमोरी, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं CD-ROM. अब रोम से ही आपको क्लियर हो जाना चाहिए. रीड ओनली मेमोरी मतलब परमानेंट स्टोरेज, यानी वॉट एवर द डेटा स्टोर ऑन दिस डिस्क इट विल बी परमानेंटली स्टोर. जब भी रोम आ जाएगा तो रोम से आपको समझ में आ जाना चाहिए. रीड ओनली मतलब सिर्फ आप उसको पढ़ सकते हो. पढ़ सकने का मतलब यहाँ पे होता है एक बार जो डेटा इसमें डाल दिया गया सिर्फ उसको ही आप प्ले कर सकते हो, दोबारा कोई दूसरा डेटा आप उसमें डाल के प्ले नहीं कर सकते. तो CD-ROM से ही मालूम पड़ जाना चाहिए. रोम का मतलब ही क्या होता है, रीड ओनली मेमोरी, जो सिर्फ रीड पर्पस के लिए यूज़ होगा, यानी सिर्फ सुनने के लिए. अगर कोई इसके अंदर सॉन्ग आपने इधर पे इंसर्ट करके रखो स्टार्टिंग में तो बस वही सॉन्ग प्ले हो सकता है और बाकी दूसरे पर्पस के लिए ये डिस्क यूज़ नहीं हो सकती है. Enable you to write onto it once. इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है CD-ROM is a disk. वो disk है that enables you, जो हमको क्या enable करती है, you to write onto it once. जो सिर्फ एक ही बार हम लोग को write करने का मौका देगी. एक ही बार write करने का मौका मतलब सिर्फ एक बार जो आपने data इसके अंदर put कर दिया वही data रहेगा. Disks are typically used to save music or data that does not change. तो ये typically किस लिए use होती थी? Previously जो सॉन्ग की म्यूजिक की जो CDs वगैरह होती थी तो एक ही बार ये डिस्क के ऊपर डाल देते थे तो बस वो CD वही सॉन्ग के लिए यूज होती थी. अब जब आपको वो सॉन्ग सुनना है तो ये CD इंसर्ट करो, वो सॉन्ग को सुनो, बस इसका टास्क सिर्फ यही है. अब दूसरा इसके अंदर कोई सॉन्ग इंसर्ट नहीं कर सकते. एक बार जो मैन्युफैक्चरर ने जो पुट कर दिया इसके अंदर जो डेटा, अब वही डेटा रहेगा, वही बार बार आप प्ले कर सकते हो. यू आर नॉट एबल टू चेंज द डेटा. तो CD-ROM. फिर नेक्स्ट जो स्टोरेज डिवाइस है वो आपके सामने इधर पे दिख रहा है, डिजिटल वर्सटाइल डिस्क DVD इज अ टाइप ऑफ डिस्क दैट एनेबल्स होल डिजिटल रिप्रेजेंटेशन दैट कंबाइन साउंड एंड ग्राफिक. अब ये उसका एडवांसमेंट आ गया, CD-ROM के ऊपर का एडवांसमेंट आ गया. CD-ROM के ऊपर एडवांसमेंट क्या गया, इट इज़ यूज ओनली फॉर सम म्यूजिक डेटा ओनली. अब जब आपको म्यूजिक सॉन्ग के साथ ऑडियो के साथ वीडियो का भी कुछ चाहिए, ग्राफिक भी चाहिए, तो इसके लिए दूसरी टाइप की जो डिस्क आई है वो क्या आई है, डिजिटल वर्सटाइल डिस्क.
डिजिटल वर्साटाइल डिस्क क्या है? डिजिटल वर्साटाइल डिस्क में आप क्या कर सकते हो, वॉट एवर द पिक्चर्स, वॉट एवर द शूटिंग, कैमरा शूटिंग जो आप लोग करते हो, वो चीज़ को आप रिकॉर्ड कर करके इसमें प्ले करके देख सकते हो। यानी दोनों का कॉम्बिनेशन देख सकते हैं, वीडियो भी देखोगे साथ में और ऑडियो भी देखोगे। जैसे वेडिंग वगैरह में जो होती है, तो वेडिंग वगैरह में अपना रिकॉर्डिंग वगैरह करके दूसरे लोग इसमें DVD भी बना के देते हैं, नॉर्मली DVD बना के भी देते हैं, या आज के टाइम पे आप बोलो तो पेन ड्राइव में भी दे देते हैं। आज के टाइम पे तो पेन ड्राइव भी बहुत एडवांस वर्जन हो गया है। तो DVD वगैरह, पहले देखो ना, DVD प्लेयर वगैरह बहुत ज़्यादा यूज़ होता था। DVD प्लेयर में हम लोग अपना जो भी पिक्चर वगैरह है, पिक्चर की जो CD वगैरह मिलती थी, तो हम लोग यहाँ पे इंसर्ट करके उसको क्या करते थे, देखते थे। तो डिजिटल वर्साटाइल जो डिस्क है वो दोनों का कॉम्बिनेशन है, साउंड का भी और साथ में वीडियो का भी, इसलिए इधर पे लिखा हुआ है कंबाइंड ऑफ साउंड एंड ग्राफिक। तो ये एडवांसमेंट वर्जन है CD-ROM की। नाउ नेक्स्ट, फिर स्टोरेज डिवाइसेस में आपके सामने जो है वो है, यहाँ पे लिखा हुआ है हार्ड ड्राइव। हार्ड ड्राइव इज अ लार्ज कैपेसिटी, जो लार्ज पर्पस, लार्ज कैपेसिटी के लिए यूज होता है, लार्ज अमाउंट ऑफ स्टोरेज का यूज होता है। और दिस इज स्टोर्ड इनसाइड योर कंप्यूटर एंड होल्ड्स द लार्जेस्ट अमाउंट ऑफ डेटा। और ये कंप्यूटर सिस्टम के इनसाइड में हम लोग क्या करते हैं, इसको स्टोर करके रखते हैं, CPU के अंदर होता ही है, और लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा वगैरह इसमें हमारा स्टोर होता है। जैसे आप CPU में देखते हो हार्ड डिस्क, तो जो भी डेटा आप स्टोर करते हो, जो भी फाइल्स का डेटा, डॉक्यूमेंट्स डेटा, वॉट एवर द डेटा, वो सब आपका कहाँ पे स्टोर होता है, हार्ड डिस्क में स्टोर होता है। हार्ड डिस्क में कुछ गड़बड़ी आ गई, कुछ वायरस आ गया, कुछ इन्फेक्शन हो गया, तो हम लोग को फिर वो क्या करना पड़ता है, फॉर्मेट मार के सब रिमूव करना पड़ता है पुराना डेटा, फिर वो सही होती है, फ्रेश होती है। तो हार्ड ड्राइव जो है, हार्ड डिस्क जो है, वो लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा को स्टोर पर स्टोरेज के लिए यूज़ होती है। और वो स्टार्टिंग में मैन्युफैक्चरर लोग खुद ये सब आपको स्टार्टिंग में ही सब ये सब इंस्टॉल करके, इनबिल्ड करके देते हैं। CPU में पहले से आप लोगों को हार्ड डिस्क वगैरह रहेगी, बस उसकी साइज़ जो है वो वेरी होती है, कोई 500 GB की मिलेगी, कोई 1 GB की मिलेगी, जैसा जैसा उसका मेमोरी स्लॉट रहेगा उतना ज़्यादा उसका अमाउंट रहेगा, उतना ज़्यादा उसका कॉस्ट होगा, ठीक है। तो इट इज़ यूज फॉर लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा। देन द नेक्स्ट, यहाँ पे आपके सामने जो स्टोरेज डिवाइस में आपको जो नज़र आ रहा है, इट इज़ अ फ्लॉपी डिस्क। फ्लॉपी डिस्क क्या है, इज़ अ पोर्टेबल। अब पोर्टेबल का मीनिंग क्या है वो आप लोग समझ लो। पोर्टेबल का मतलब ये होता है कि जो चीज़ एक जगह से दूसरी जगह पे इजीली कैरी कर ले, एक जगह से दूसरी जगह पे मूव कर ले इजीली, तो उसको बोलते हैं पोर्टेबल। पोर्टेबल का मतलब इजीली मूवेबल। तो फ्लॉपी डिस्क जो है वो इजीली पोर्टेबल मैग्नेटिक डिस्क है, मैग्नेटिक डिस्क होता है इसके अंदर, डेट कैन होल्ड अप 1.44 MB ऑफ डेटा ओनली। इसमें डेटा ज़्यादा नहीं स्टोर हो सकता, बहुत कम डेटा स्टोर होता है जिसमें, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपके सामने दिया हुआ, इट इज़ ओनली अप टू 1.44 MB ओनली, 1.44 MB ऑफ डेटा ओनली, विच इज़ वेरी वेरी लेस, जो आज के टाइम पे हमारे लिए कुछ भी नहीं है। दिस होल्ड अ लीज अमाउंट ऑफ डेटा। तो फ्लॉपी डिस्क का ये है कि आप उसको एक जगह से दूसरी जगह पे आप मूव कर सकते हो, हाथ में लेके घूम सकते हो, जहाँ पे आपको यूज़ करना है वहाँ के PC में आप इसको इंसर्ट कर दो, इंसर्ट करके अपना डेटा वहाँ से देख लो, कर लो। तो प्रीवियसली ये सब यूज़ होता था जब पेनड्राइव वगैरह नहीं था, तो फ्लॉपी डिस्क वगैरह भी इंसान लेके चलता था, अपना जो इंपॉर्टेंट डेटा है उसके अंदर कैरी करता था, और जहाँ उसको यूज़ करना है, ऑपरेट करना है, वहाँ जाके उसको CPU में इंसर्ट करके वो अपना डेटा को यूज़ कर सकते। तो लेकिन इसका प्रॉब्लम ये था कि उसमें डेटा जो स्टोरेज कैपेसिटी बहुत कम होती थी, लीस्ट अमाउंट ऑफ डेटा, बहुत कम डेटा ही स्टोर हो पाता था। तो डैट्स वाई नाउडेज जो एडवांसमेंट हुआ मेमोरी से, स्टोरेज पर्पस से, तो आज के टाइम पे आपके सामने जो नेक्स्ट मेमोरी जो स्टोरेज डिवाइस है USB, यूनिवर्सल सीरियल बस। सो यूनिवर्सल सीरियल बस और फ्लैश, दिस इज़ अ स्मॉल पोर्टेबल फ्लैश मेमोरी कार्ड that plugs into a computer USB drive and function as a portable hard drive. तो USB क्या, यूनिवर्सल सीरियल बस जो है वो क्या चीज़ है, एक स्मॉल चिप है, कार्ड है मेमोरी की, जो आप कहीं पे भी उसको ईजिली कैरी कर सकते हो, एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जा सकते हो, डिपेंडिंग अपॉन डिफरेंट डिफरेंट साइज ऑफ मेमोरी, अलग अलग साइज ऑफ मेमोरी के हिसाब से पेन ड्राइव अवेलेबल होते हैं, 2 GB, 4 GB, 8 GB, 16 GB, 32 GB, तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के मेमोरी के आपको पेन ड्राइव अवेलेबल है, मिलते हैं। और इसका फ़ायदा ये हो गया है कि हम लोग इजीली अपने डेटा को अपने साथ में कैरी कर सकते हैं कहीं पे भी,
और जहाँ से आपको इम्पोर्टेंट डेटा लगता है लेना है वहाँ पे आप कंप्यूटर सिस्टम के पोर्ट में, यूएसबी पोर्ट में पुट करो, वहाँ से कॉपी करो, अपने पेन ड्राइव में पेस्ट कर लो और जहाँ आपको उसको देना है वहाँ पे आप दे सकते हो। तो ये फ्लैश का मतलब क्या होता है, व्हाट डू यू मीन बाय फ्लैश? पोर्टेबल का मतलब तो आपको समझ में आ गया, जो इजीली आप जिसको मूव कर सकते हो, मूवेबल जो है। फ्लैश का मतलब ये होता है एक इंस्टेंट में एक साथ डेटा आप कॉपी और पेस्ट कर सकते हो, एट एन इंस्टेंट आप सारा की सारा डेटा उस मेमोरी का क्या कर सकते हो, उड़ा सकते हो, और एट एन इंस्टेंट आप सारा की सारा डेटा कहीं से कॉपी पेस्ट भी कर सकते हो। हम लोग करते हैं ना अक्सर, पूरा पेन ड्राइव का अगर फॉर्मेट करना होता है, जस्ट फॉर्मेट पे क्लिक करते हैं वो फॉर्मेट हो जाता है, इतना सारा डेटा रहता है सब फॉर्मेट हो जाता है, इरेज हो जाता है। तो इस फ्लैश का मतलब है फ्लैश मेमोरी। फ्लैश मेमोरी का मतलब ये होता है एट एन इंस्टेंट ऑल डेटा विल बी इरेज, जितना भी डेटा वो सारा एक इंस्टेंट में, एक वन क्लिक में आपका क्या हो जाएगा, इरेज हो जाएगा। सो दैट्स व्हाई फ्लैश सबसे फास्ट मेमोरी होती है, जिसका रिस्पॉन्स सबसे फास्ट होता है वन बाय वन करके। जैसे सीडी में, डिस्क में कैसा है, एक बाय जब वो सीडी घूमता रहता है तो डेटा क्या होता है, स्टोर होता रहता है, कॉपी होता रहता है, पेस्ट होता रहता है, आपको दिखता है ना कॉपीइंग पेस्ट ऐसा। तो ये जो यूएसबी है, यूनिवर्सल सीरियल बस जो मेमोरी है, उसमें फ्लैश मेमोरी यूज होता है। फ्लैश मेमोरी का मतलब ये होता है एट एन इंस्टेंट ऑल डेटा विल बी इरेज, एक ही इंस्टेंट में आप डेटा को सारा को उड़ा सकते हो, और कॉपी पेस्ट करने के लिए भी एक ही इंस्टेंट में आपका इतना सारा डेटा कॉपी भी हो जाता है। आप लोग अक्सर देखते भी होंगे वैन वो आपका 2-3 फोल्डर्स होते हैं, 3-4 फोल्डर्स होते हैं, वो 3-4 फोल्डर्स भी एक साथ क्या हो जाता है, कॉपी पेस्ट हो जाता है। तो दिस इज इन नाउ डेज ऑन आज के सिनेरियो में ये यूएसबी वगैरह अब यूज होता है, जो फ्लैश डिस्क के नाम से भी जाना जाता है, और आज के टाइम पे ये बहुत यूज होता है, कॉमनली यूज होता है, पोर्टेबल भी है, हैंड हेल्ड है, स्मॉल है, इजिली पॉकेट में आप उसको लेके चल सकते हो, घूम फिर सकते हो। अब इससे रिलेटेड ऑनलाइन एक्टिविटी जो आपको करना है, बट क्या ऑनलाइन एक्टिविटी है, एज अ होमवर्क, डिफरेंट काइंड्स ऑफ स्टोरेज डिवाइस, और आप लोग ढूंढो, पता करो, मुझे बताओ आज के टाइम पे और कौन कौन से डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्टोरेज डिवाइसेस अवेलेबल है, उसके बारे में मुझे आप लोग अपने कमेंट में, मैसेज में मुझे रिप्लाई करना। तो जरा एज अ होमवर्क, एज अ पार्ट ऑफ होमवर्क, ऑनलाइन एक्टिविटी, व्हाट आर द डिफरेंट डिफरेंट काइंड्स ऑफ स्टोरेज डिवाइसेस ऑल्सो अवेलेबल nowadays, उसके बारे में मुझे बताना आप लोग, ठीक है। देन मूविंग अहेड, नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, पेरीफेरल्स के बारे में जानते हैं। पेरीफेरल्स, जैसा कि आपको मालूम है, पेरीफेरल्स किसको बोलते हैं, पेरीफेरल्स क्या होते हैं, दिस आर द डिवाइस दैट कनेक्ट टू योर कंप्यूटर बट आर सेपरेट फ्रॉम इट, यानी वो चीज़ें, वो डिवाइसेस जो कंप्यूटर सिस्टम को कनेक्ट करते हैं, लेकिन वो एक्चुअली क्या है, वो सेपरेट है, कंप्यूटर सिस्टम यानी CPU ही हो गया मेन, तो कंप्यूटर सिस्टम से रिलेटेड है लेकिन वो उससे अलग है। तो कौन कौन से डिवाइसेस हैं वो हम लोग को जानना है, वो अंडरस्टैंड करना है। तो दीज डिवाइसेस कैन बी कैटेगराइज एज आइदर इनपुट और आउटपुट। तो ये डिवाइसेस को आप कैसे कैटेगराइज कर सकते हो, एज अ इनपुट और एज अ आउटपुट। कोई डिवाइसेस इनपुट डिवाइसेस होंगे, कुछ डिवाइसेस आउटपुट डिवाइसेस होंगे, यानी वो सारे डिवाइसेस जो कंप्यूटर सिस्टम से रिलेटेड है, कनेक्ट होते हैं, ठीक है, लेकिन एक्चुअली में उसके अंदर नहीं है, वो अलग अलग है, सेपरेट है, सेपरेट सेपरेट अपने अपने अलग अलग डिवाइसेस जो यूजिंग पर्पस के लिए यूज होते हैं कंप्यूटर सिस्टम में। जैसा आपको यूज होता है वैसा आप उस डिवाइसेस को कनेक्ट करते हो। तो अभी हम लोग को ये जानना है कि वो इनपुट डिवाइसेस क्या होते हैं, आउटपुट डिवाइसेस क्या होते हैं। इनपुट डिवाइसेस क्या होते हैं, दिस आर द डिवाइसेस दैट कनेक्ट इनपुट डेटा इन टू योर कंप्यूटर, यानी वो डिवाइसेस जो डेटा कंप्यूटर के प्रोवाइड करते हैं, जो कंप्यूटर सिस्टम को प्रोवाइड करता है, देता है, जो डेटा आप बाहर से अंदर कंप्यूटर सिस्टम को भेजते हो, उस डिवाइसेस को बोलते हैं इनपुट डिवाइसेस, यानी वो सारे डिवाइसेस जो एक्चुअली कंप्यूटर सिस्टम को डेटा प्रोवाइड करते हैं, तो वो सारे डिवाइसेस को बोलते हैं इनपुट डिवाइसेस। जैसे फॉर एग्जांपल, यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे आपको दिया हुआ है माउस, तो माउस कैसे इनपुट डिवाइसेस हुआ, माउस आप माउस के ऊपर क्लिक करते हो तो डेटा वहाँ पे चेंज होता है, यानी आप बाहर से क्लिक करके कंप्यूटर सिस्टम में डेटा प्रोवाइड कर रहे हो। यू आर मूविंग द कर्सर, आप कर्सर को कैसे मूव करा सकते हो, बाय मूविंग द माउस। माउस को आप मूव कराएंगे तो यहाँ पे कंप्यूटर सिस्टम में आपको उसका कर्सर मूव होता हुआ दिखाई देगा, शिफ्ट होता हुआ दिखाई देगा। तो जो डेटा कंप्यूटर सिस्टम को प्रोवाइड कर रहा है डिवाइस, उसको बोलते हैं इनपुट डिवाइस। इसका एग्जाम्पल आ गया माउस। दूसरा एग्जाम्पल आप देख लो कीबोर्ड। कीबोर्ड भी आपको अच्छी तरीके से पता है, जब भी हम लोग कोई की को प्रेस करते हैं तो डेटा इनसाइड कंप्यूटर सिस्टम में जाके डिस्प्ले होता है,
तो कीबोर्ड इज ऑल्सो एन इनपुट डिवाइसेस, इनपुट डिवाइस थर्ड वन द इनपुट डिवाइस यहाँ पे क्या दिया हुआ, माइक्रोफोन, माइक्रोफोन जिससे मैं बोल रहा हूँ अपनी साउंड बोल रहा हूँ, तो वो साउंड में बाहर बोल रहा हूँ वो इंटरनली कंप्यूटर सिस्टम में जा रही है और फिर आप तक जो पहुँच रही है वो विद द हेल्प ऑफ स्पीकर पहुँच रही है, लेकिन मेरा डेटा जो इनपुट हो रहा है वो किससे हो रहा है, वो किससे हो रहा है, माइक्रोफोन से हो रहा है, तो माइक्रोफोन से मेरी आवाज़ जो वो कंप्यूटर सिस्टम के अंदर जा रही है और फिर वो आप तक बाहर ट्रांसफ़र होके फिर वो बाहर आपको जो मिल रहा है वो स्पीकर से मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे मैं जो बोल रहा हूँ मेरे लिए अभी इनपुट डिवाइस यहाँ पे क्या है, माइक्रोफोन। तो जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल में आपको एग्जांपल्स जो दिए हुए थे सब इनपुट डिवाइसेस के दिए हुए थे, तो इनपुट डिवाइसेस कौन से डिवाइस होते हैं जो एक्चुअली डेटा कंप्यूटर सिस्टम को प्रोवाइड करता है, उसको बोलते हैं इनपुट डिवाइसेस। आउटपुट डिवाइस उसको बोलते हैं जो डिवाइसेस कंप्यूटर सिस्टम से डेटा लेते हैं, उन सारे डिवाइसेस को बोलते हैं आउटपुट डिवाइसेस। ऑल द डिवाइसेस विच एक्चुअली टेक डेटा फ्रॉम कंप्यूटर सिस्टम, जो डिवाइसेस कंप्यूटर सिस्टम से डेटा लेते हैं उनको बोलते हैं आउटपुट डिवाइसेस। अब जैसे फॉर एग्जांपल मॉनिटर, तो मॉनिटर जो है वो डिस्प्ले करने के लिए यूज़ होता है, लेकिन वो डेटा कहाँ से ले रहा है, कंप्यूटर सिस्टम से ले रहा है, तो कंप्यूटर सिस्टम उसको बता रहा है कि अभी ये डिस्प्ले करना है तो वो डिस्प्ले करके दिखाते हैं। तो मॉनिटर इज एन आउटपुट डिवाइसेस डैट एक्चुअली टेक डेटा फ्रॉम कंप्यूटर सिस्टम CPU एंड डिस्प्ले टू अस, वो फिर हमको डिस्प्ले कराता है। यहाँ पे एक चीज़ यहाँ पे मेंशन की हुई आउटपुट डिवाइसेस में स्कैनर, तो कोई मुझे ये बता सकता है इज दिस करेक्ट, स्कैनर इज एन आउटपुट डिवाइस, क्या स्कैनर आउटपुट डिवाइस है, आप लोग एग्री है? यस एवरीबॉडी एग्री, स्कैनर इज एन आउटपुट डिवाइस। अच्छा कैसे हो सकता है स्कैनर आउटपुट डिवाइस, आप तो डेटा को स्कैन करते हो ना, तो अगर फॉर एग्जांपल आपको कोई पेज को स्कैन करना है, कोई अपने पास डॉक्यूमेंट है जिसको स्कैन करना है, तो स्कैनर के ऊपर प्लेस करते हैं, फिर वो स्कैनर का बटन क्लिक करते हैं वो स्कैन करता है, फिर स्कैन करके तब आपको मॉनिटर पे डिस्प्ले होता है, बराबर। तो गिविंग कमांड, तो कमांड हम किससे ले रहे भाई, कमांड हम किसको दे रहे, स्कैनर से कमांड हम लोग किसको दे रहे, स्कैनर से हम लोग कमांड किसको दे रहे अगर मुझे स्कैन करना है? यस यस करेक्ट, समझ में आया। तो स्कैनर इज एन व्हाट, आउटपुट डिवाइसेस, क्यों आउटपुट डिवाइस है, बिकॉज क्योंकि हम लोग CPU से उसको कमांड देते हैं स्कैन करने के लिए, तो फिर वो स्कैनर क्या करता है, स्कैन करता है। यस करेक्ट, वेरी गुड, समबडी हैज रिटन CPU, सो दैट्स द करेक्ट आंसर। हाउ स्कैनर इज आउटपुट डिवाइसेस, स्कैनर इज आउटपुट डिवाइस किस तरीके से, बिकॉज स्कैनर टेक्स द डेटा फ्रॉम CPU, CPU से उसको हम लोग डेटा देते हैं तो वो स्कैन करता है, ठीक है। तो स्कैनर इज आउटपुट डिवाइस, यानी जो भी चीज़ें, जो भी डिवाइसेस कमांड कहाँ से लेते हैं, कंप्यूटर से लेते हैं, तो वो जो कमांड कंप्यूटर सिस्टम से लेके तब वो एक्शन में आते हैं, तो ऑल दैट डिवाइसेस आर नोन एज व्हाट, आउटपुट डिवाइसेस। जैसे मॉनिटर में डिस्प्ले करने के लिए भी जो हो रहा है कमांड वो CPU से मिल रहा है तो डिस्प्ले कर रहा है। हाँ नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ पे भी आप लोग नीचे देखेंगे प्रिंटर, प्रिंटर का काम है प्रिंट करना, लेकिन प्रिंट का एक्शन कौन देता है, यहाँ से यूजर देता है ना, CPU देता है उसको, तो CPU को यहाँ पे इंस्ट्रक्शन मिलता है प्रिंट करना है ये पेज, तो ये पेज से ये पेज वो प्रिंट करके तब देता है। तो प्रिंटर इज ऑल्सो टेकिंग अ कमांड फ्रॉम वेयर, CPU फ्रॉम कंप्यूटर। सो जो जो कमांड, जो जो इंस्ट्रक्शन कंप्यूटर सिस्टम से डिवाइसेस को मिलते हैं उनको क्या बोलते हैं, आउटपुट डिवाइसेस, और जो काम इनपुट डिवाइस किसको बोलते हैं, जो डिवाइसेस इंस्ट्रक्शन देते हैं कंप्यूटर सिस्टम को उसको बोलते हैं इनपुट डिवाइसेस। तो ये क्या हो गया, आउटपुट डिवाइस हो गया, ठीक है। लास्ट आपका स्पीकर है, स्पीकर से भी आपको क्या होता है, आवाज़ सुनने में आती बाहर आती है, तो स्पीकर इज ऑल्सो वॉट, आउटपुट डिवाइसेस। स्पीकर भी आप लोगों को क्या है, बाहर आवाज़ सुनाता है, बाहर पर्पस के लिए यूज होता है, इंटरनल कंप्यूटर से डेटा लेता है सुनाता है, तो वो भी आपका क्या हो गया, आउटपुट डिवाइस हो गया। तो आई थिंक क्लियर हो गया आप लोगों को, इनपुट डिवाइसेस एंड आउटपुट डिवाइसेस, दिस ऑल आर द इनपुट डिवाइसेस एंड आउटपुट डिवाइसेस। नेक्स्ट है आपका पावर सप्लाई। पावर सप्लाई क्यों इंपॉर्टेंट है, इंटरनल कंप्यूटर सिस्टम में पावर सप्लाई भी होता है, तो पावर सप्लाई के लिए क्यों यूज होता है, पावर सप्लाई इज यूज फॉर प्रोवाइडिंग द पावर टू द मदरबोर्ड एंड डिफरेंट डिफरेंट ड्राइव्स।
तो आपके सीपीयू में अंदर में एक सेक्शन आपको पावर सप्लाई का भी मिलेगा। तो पावर सप्लाई क्यों यूज होता है? पावर सप्लाई इज यूज फॉर प्रोवाइडिंग द पावर टू द डिफरेंट डिफरेंट इंटरनल पार्ट्स ऑफ योर कंप्यूटर सिस्टम। जैसे मदरबोर्ड है, मदरबोर्ड जो है सारे इलेक्ट्रिकल पार्ट है वो किसके ऊपर कनेक्ट करेंगे, किसके ऊपर वर्क करेंगे? पावर सप्लाई के ऊपर ही वर्क करेंगे। तो पावर सप्लाई इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जैसे कि ये सब इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है तो पावर के ऊपर, इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर ही वर्क करेंगे। और पावर सप्लाई में क्या अलग से लगा हुआ रहता है? इट कंटेंस अ फैन, फैन लगा हुआ था दैट हेल्प्स असिस्ट इन द टास्क ऑफ कूलिंग द कंप्यूटर। क्योंकि जैसे जैसे ये ऑपरेट होता रहेगा, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट जब भी यूज होते रहते हैं तो वो क्या होते हैं, टेम्परेचर की वजह से हीट भी होते रहते हैं। तो दैट्स वाई फॉर कूलिंग पर्पस क्या इंस्टॉल किया हुआ रहता है? फैन इंस्टॉल किया रहता है। तो फैन इज इंस्टॉल एंड इज यूज फॉर कूलिंग द कंप्यूटर सिस्टम। इट कम्स इन अ वेराइटी ऑफ वेटेज। पावर सप्लाई अलग अलग वेटेज के फॉर्म में आते हैं। सम आर 200 वेट, सम आर 250 वेट, ये सब अलग अलग वेटेज के फॉर्म में आते रहते हैं। ठीक है, लास्ट ये लेक्चर में, चैप्टर में अपने को पोर्ट्स के बारे में भी जानना है। पोर्ट्स, जैसा कि आप लोग देखते हो सीपीयू के पीछे बहुत सारे पोर्ट्स लगे हुए रहते हैं, बहुत सारे पोर्ट्स। पोर्ट्स का मतलब क्या? जहाँ से एक और दूसरे कंपोनेंट के बीच में कनेक्टिविटी होती है। जैसे आपको मॉनिटर कनेक्ट करना है तो सीपीयू के पीछे वो पोर्ट्स अवेलेबल रहता है, फिर वो आप सीपीयू के उसमें पोर्ट्स से मॉनिटर के पोर्ट्स में बीच में कनेक्ट करते हो। जैसे यूएसबी आपको कनेक्ट करना है तो यूएसबी पोर्ट्स अवेलेबल रहते हैं। तो पोर्ट्स आर लोकेटेड ऑन द आउटसाइड ऑफ अ कंप्यूटर एंड पोर्ट्स आर वेयर यू प्लग इन अदर हार्डवेयर। तो जहाँ पे हम दूसरे हार्डवेयर को हम लोग क्या करते हैं, एक साथ कनेक्ट करते हैं। ऑन द इनसाइड ऑफ द केस देयर आर कनेक्टेड टू द एक्सपांशन पोर्ट्स। टुडे मोस्ट न्यू कंप्यूटर यूज, आज के टाइम पे जो न्यू कंप्यूटर क्या यूज़ करते हैं, यूएसबी पोर्ट्स वगैरह यूज़ करते हैं। प्रिंटर के लिए अलग से पोर्ट्स होता है, कीबोर्ड के लिए अलग से पोर्ट होता है, माउस के लिए अलग से पोर्ट होता है। तो विद द हेल्प ऑफ दिस पोर्ट्स, पोर्ट्स का मतलब क्या, जहाँ से एक और एक से ज़्यादा दूसरे कंपोनेंट के बीच में कनेक्टिविटी होती है। तो ये कनेक्टिविटी जो होती है वो किसके हेल्प से होती है? ये अपने पोर्ट्स के हेल्प से होती है। सो आई थिंक दैट्स ऑल फॉर द फर्स्ट चैप्टर। ये सारे कंटेंट थे फर्स्ट चैप्टर से। पोर्ट्स का मतलब भी शायद आपको क्लियर हो गया होगा। पोर्ट्स मतलब वो चीज़ जहाँ पे हम लोग कनेक्शन करते एक और दूसरे कंपोनेंट के बीच में। सीपीयू से रिलेटेड जितने भी मॉनिटर, एलसीडी, ये सब जो होते हैं वो पोर्ट्स के थ्रू कनेक्ट। मैं रिक्वेस्ट करूँगा कोई भी एक स्टूडेंट से वो स्क्रीन शॉट लेके शेयर कर दे मुझे पर्सनली, अटेंडेंस का स्क्रीन शॉट, पार्टिसिपेंट्स में जाके उसका स्क्रीन शॉट लेके शेयर कर दे। एनी वन ऑफ यू, कोई भी आप में से कोई भी शेयर कर सकता है। सो दैट्स ऑल फॉर टुडेज लेक्चर। थैंक यू वेरी मच। स्टे सेफ, स्टडी वेल। थैंक्स फॉर जॉइनिंग। थैंक यू वेरी मच। प्लीज़ स्क्रीन शॉट मुझे व्हाट्सअप पे कर दो, कोई भी स्टूडेंट।